नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं माय यूट्यूब चैनल द ट्विस्ट। आज का वीडियो एक रॉयल एनफील्ड थंडरबर्ड हमारे पास है, जो कि क्लच कवर से एक नॉइज आ रहा है, जो कि अच्छा खासा साउंड है। चलिए आइए आप लोग को दिखाते हैं क्या चीज का साउंड है, उसके बाद चलिए काम स्टार्ट करते हैं। चलिए देखिए दोस्तों, गाड़ी में स्टार्ट कर रहा हूँ। देखिए एक नॉइज आ रहा है। देखिए क्लच दाब के रखना पड़ रहा है, जो कि ये आवाज़ बंद हो जा रहा है, जो कि इसको खुल रहे पूरा नॉइज आ रहा है अच्छा खासा। देखिए कितना जोर का नॉइज आ रहा है। क्लच दाबने से देखिए, क्लच छोड़ने से कितना आवाज़ दे रहा है, क्लच दबने से आवाज़ ही नहीं दे रहा है। चलिए वीडियो को बिना देरी नहीं करके चलिए काम स्टार्ट करते हैं। चलिए थोड़ा काम फास्ट फॉरवर्ड में होगा, जो कि जो मेन जो जगह है वो आप लोगों को मैं दिखाऊंगा, और जो जगह दिखाने का जगह है वो दिखाऊंगा, जो नहीं है वो थोड़ा स्किप कर दूंगा। चलिए आइए शुरू करते हैं। चलिए दोस्तों देखते हैं, क्लच कवर खोल चुके हम लोग, क्योंकि ये कहाँ लूज हो रहा है देख रहे, लगता है इसका स्प्रिंग का टेंशनर खत्म हो चुका है, इसीलिए लग रहा होगा। चलिए देखते हैं प्रॉब्लम कहाँ पे है। देखिए दोस्तों, यहाँ पे हम लोग क्लच कवर खोल चुके हैं, क्योंकि यहाँ पे कुछ निशान नहीं दिख रहा है, जो कि यहाँ पे कुछ निशान नहीं दिख रहा है, जो कि यहाँ पे साउंड हो रहा है, खटखट खटखट कर लगने का साउंड आ रहा है। चलिए सबसे पहले क्लच कवर का जितना बोल्ट है वो बोल्ट चेक कर लेते हैं, शायद ये बोल्ट ढीला होने के कारण टच हो सकता है। चलिए एक एक करके बोल्ट चेक कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, ये क्लच बोल्ट पूरा ढीला है, ये देखिए पूरा ढीला है, देखिए पूरा ढीला है क्लच बोल्ट, ये देखिए पूरा ढीला है। जो कि ये देखिए दोस्तों, इसमें हाथ मैंने अभी तक भी नहीं लगाया। देखिए ये कितना खुला हुआ है क्लच बोल्ट, देखिए कितना खुला हुआ है। चलिए दोस्तों, इस क्लच बोल्ट को जहाँ जहाँ प्रॉब्लम हुआ है गाड़ी में, जो नॉइज आ रहा है, जो कि चलिए इसको टाइट करके देखते हैं, फिट करके देखते हैं ये नॉइज आ रहा है दोबारा या नहीं आ रहा है। चलिए काम को करते फिर से दोबारा स्टार्ट, फिटिंग इंस्टॉल करते हैं। चलिए देखिए पूरा ढीला है। ये तो इतना खुला ही हुआ था, जो कि आप वीडियो में पहले से देख रहे होंगे। चलिए इसको देखते हैं, पूरा टाइट करते हैं। ठीक है, देखिए दोस्तों, हमारे पास अभी कूलर यहाँ पे अभी नहीं है, जो कि इसका एक जुगाड़ है बना के यहाँ पे लगा रहे हैं, जो कि कूलर का प्रॉपर्ली यूज करें। जो कूलर मेरा अभी नहीं मिल रहा है, ढूंढ रहे, खो गया, इसलिए मैं इसको लगा के मैं टाइट करूंगा। जो कि देख रहे हैं ये दोनों टाइट है, सिर्फ 10 नंबर का बोल्ट ही ढीला हुआ था। चलिए इसको फिट करते हैं। इसमें थोड़ा सा बॉन लगाएंगे, लीकेज कि ना हो। देखिए दोस्तों, इसमें पूरा ये गम लग गया है, एनाबॉन लग चुका है, जो कि क्लच का वाशर जो है बेयरिंग है, तो उसको डालेंगे। ये रहा, इसको डाल दें हम लोग।
देखिए दोस्तों, हमारा काम हो चुका है समाप्त। चलिए देखते हैं ये नॉइज क्लच कवर में, जो पहले आप देखे होंगे क्लच कवर का कितना नॉइज आ रहा था क्लच कवर के अंदर से, वो अभी स्टार्ट करके बाइक स्टार्ट करके देखते हैं ये नॉइज आ रहा है या प्रॉपर्ली बंद हो चुका है। 100% ये जो नॉइज था वो हमेशा के लिए बंद हो चुका है, जो दोबारा नहीं आएगा। तब भी चलिए वीडियो में बने रहने के लिए ये नॉइज आ रहा है कि नहीं, इसका साउंड आप लोग को सुनाते हैं। चलिए आइए। दोस्तों नॉइज नहीं आ रहा है, जो कि देख रहे होंगे क्लच कवर से नॉइज नहीं आ रहा है, जो कि यहाँ पे एक बहुत भयानक आवाज साउंड आ रहा था क्लच कवर से, जो कि यहाँ के 10 नंबर का नट बोल्ट जो थे वो सारे ढीले थे। एक ढीला होके घूम रोटेशन होके एक बाहर आ गया, जो कि वो नट टच हो रहा था, जो कि ये बहुत जो कि एक 10 नंबर का बोल्ट है सब ढीला था, जो कि एक नट खोल के थोड़ा बाहर आ चुका था, 1-2 mm के करीब बाहर आ चुका था, जो कि क्लच कवर में टच होने के कारण ये साउंड आ रहा था। जो कि क्लच कवर जब इसको फ्रैक्शन प्लेट जब दब रहे थे, जो कि आवाज नहीं आ रहा था, जो क्लच हम लोग दबा रहे छोड़ रहे तब रिलीज जब कर रहे, जो कि वो सट जा रहा है क्लच प्लेट, इसीलिए ये कवर पे लग पे टच हो गए साउंड आ रहा था। जो कि अभी फिलहाल वो काम पूरा हो चुका है समाप्त। जो कि वीडियो अच्छे लगे तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। अब बेल आइकन को नोटिफिकेशन के लिए दबा के रखिए, जो वीडियो आए जो कि सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले। अब वीडियो अच्छे लगे तो लाइक से जरूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।